अस्सलाम वालेकुम। मेरे हिंदू भाइयों को नमस्कार। मेरा वीडियो पे आने का ये मकसद है कि आज जो वायरल चल रहा है खांसी जुकाम का, तो इसमें जो है जो प्राइवेट लोग दवाखाने में जो लोग बताते हैं, लेकिन ये गरीब जो है अपने औरंगाबाद शहर में एक सबसे बड़ा घाटी हॉस्पिटल है। जो गरीब है तो वहाँ जाके अपना नंबर लगाता और एक एक महीने से लोग चक्कर मार रहे हैं, उनको कोई खांसी की दवा मिल रही थी। तो खांसी की दवा के लिए लोग नंबर लगा के खड़े रह गए और फिर घर को जा रहे, बोले अभी खांसी की दवा आई नहीं। तो एक महीने से ये सब मामला चल रहा है घाटी में, जो लोगों को दवा नहीं मिल रही और उससे लोगों की क्या है तबीयत ज़्यादा खराब हो जाएगी। अब ये गरीब आदमी प्राइवेट दवाखाने में कैसा जाके बताएगा, वो तो घाटी में जाएगा ना। तो इसके लिए मेरा बोलना ये है, मेरी विनती है गवर्नमेंट से, कि घाटी में है तो एक महीने से खांसी की दवा नहीं है, कि उसके ऊपर केयर करें और सबको घाटी में दवा पहुंचा के सबको मिले और सबका फायदा हो। ये मेरी विनती है गवर्नमेंट से, क्योंकि आजकल लोग जो है तो खाने पीने के लिए परेशान हो गए, तो लोग दवा खाने में क्या बताएंगे प्राइवेट। आज गरीब जो है वो और गरीब हो गया, इतनी कमाई रही नहीं, आमदनी रही नहीं, वो 200-300-500 रुपए कमाता है, उसमें क्या दवा खाने करेगा, क्या अपने घर के अखराजात देखेगा, क्या करेगा। तो उसकी जब तबीयत खराब होती है तो उसको घाटी हॉस्पिटल दिखता है। तो घाटी हॉस्पिटल के अंदर उसको जो है ना टाइम पे दवा मिल पा रही, वो बेचारा खांसी से खास के नंबर लगा के आखिरी में खिड़की बंद हो जा रही और वो घर को चल जा रहा, फिर दवा नहीं आई। तो दवा की स्टॉक होना चाहिए। हमारा घाटी का जो दवाखाना है औरंगाबाद शहर का बहुत बड़ा हॉस्पिटल है और इसकी शाखा भी बहुत है एरिया वाइज, और एक चिकन खाने में भी नया दवाखाना इन्होंने ओपन करे। लेकिन वहाँ पे भी यही मसला है कि बस खांसी की दवा के लिए पब्लिक आती है, नंबर लगा के जाती है। अभी तक पब्लिक को ना खांसी की दवा मिल पाई। तो इसके लिए मेरी विनती है गवर्नमेंट से, मैं विनती करता हूँ कि जो लोग घाटी की आस रख के बेचारे खांसी जुकाम सर्दी के लिए जो जा रहे हैं, उनको दवा मिलना चाहिए और उनका फायदा उनको पहुंचना चाहिए। ये मेरी विनती है। आपका नाम बताइए। मेरा नाम है शफी खान, औरंगाबाद शहर।